नमस्कार और जय हिंद। करंट अपडेट दृष्टि आरएस में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी एजुकेटर शिवांगी और आज हम नेपाल फ्लड्स के बारे में बात करने वाले हैं। ऐसे विजुअल्स, ऐसी वीडियोस और इमेजेस पूरे सोशल मीडिया पे भरी पड़ी हैं जिन्होंने इंसान को अंदर से झकझोर के रख दिया है। ये फ्लैश फ्लड्स कोई आम बात नहीं है। मानव इतिहास में ऐसे कई कम हमको इंस्टेंसेस देखने को मिलते हैं जहाँ पे हम इस तरह की घटनाओं को देखते हैं। क्यों आए हैं ये फ्लैश फ्लड्स, क्या होते हैं फ्लैश फ्लड्स, आज इस करंट अपडेट के माध्यम से हम सब जानेंगे। तो आज हम नेपाल की बाढ़ के बारे में बात करने वाले हैं। आपने कई वीडियोस तो देखी होंगी, जिस स्पीड से और जिस भयावह तरीके से ये फ्लड्स आए हैं, उन्होंने कई सैकड़ों जानों को अपने अंदर समा लिया है। बाढ़ का प्रवाह मुख्य रूप से भोटे कोशी नाम की एक रिवर है, भोटे कोशी नदी के क्षेत्र में देखा गया है। तो जब हम इस मैप को देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये जो प्रवाह तंत्र हमको दिखाई दे रहा है ये किसका है। ये है गंगा का। और ये प्रवाह तंत्र जो आपको दिखाई दे रहा है ये किसका है, ब्रह्मपुत्र का। ठीक है। और ये वाला जो आपको पर्पल दिखाई दे रहा है ये हमको मेघना का दिखाई देता है। और लगभग यहाँ पे हमको दिखाई देती है ये है काठमांडू। और यहाँ पे लगभग इस नेपाल के हिस्से में हमको दिखाई देती है त्रिशूल नदी, जो लगभग इधर से बिहार की तरफ एंटर करती है, जो भोटे कोसी जिसमें आगे जाके मिलती है। पूरी जानकारी हम देखेंगे, आगे मैं आपको बताना चाहती हूँ। उससे पहले मैं आपको ये अपडेट देना चाहती हूँ कि दृष्टि आरएएस पे जो सेल है लाइव है, जो कि 26 तारीख से 30 तारीख तक होने वाली है, जिसमें आपको इस साल का सबसे कम ऑफ मिलने वाला है। तो ये बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि सभी पीसीएस की जो लाइव ऑनलाइन कोर्सेज हैं उन पे आपको ऑफ मिलने वाला है। साल का सबसे कम ऑफ होने वाला है। आपको क्वालिटी गाइडेंस में कोई भी कमी यहाँ पे नहीं रहने वाली है। ये फेस्टिव लर्निंग ऑफर रहने वाला है। अगर आप कोई भी जानकारी चाहिए इस चीज़ के रिगार्डिंग तो आप बेझिझक बिना संकोच किए कॉल कर सकते हैं 8750187501 पे। जितने कोर्सेज आपको यहाँ पे दिख रहे हैं उन सभी कोर्सेज पे सबसे ज़्यादा ऑफ मिलने वाला है। कितना ऑफ मिलने वाला है आप इस नंबर पर कॉल करके पता कर सकते हैं, और अधिक जानकारी भी आपको इस नंबर से मिल जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने जैसे आपको बताया, हम थोड़ा सा इस नदी के बारे में जानकारी हासिल कर लेते हैं, क्योंकि ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से और इन जनरल हमारी नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है कि आखिर इस नदी का उद्गम कहाँ से होता है, पूरा सोर्स कैसे है। फिर हम इस तरफ बढ़ेंगे कि क्यों इसमें हमको फ्लैश फ्लड्स देखने को मिलते हैं। तो हम ओरिजिन की बात करें तो मुख्य भोटे कोशी जो तिब्बत है, चीन स्थित झांग झानबो जो ग्लेशियर है, झांग झानबो जो ग्लेशियर है वहां से निकलती है, यानी एक ग्लेशियर से ये नदी निकलती है। डिफरेंट इसके हमको नाम देखने को मिलते हैं। क्या क्या डिफरेंट नेम्स और नाम है यहाँ पे। तिब्बत में इसको क्या कहते हैं, पोई को कहते हैं, या फिर कहते हैं मत्संग तंस्पो कहा जाता है। नेपाल सीमा पे इसको तातोपाटी और सिंधु पाल चौक में प्रवेश करते ही इसका नाम क्या हो जाता है, भोटे कोसी हो जाता है। यहाँ पे आपको कोसी देखने को मिल रहा होगा, ये वही प्रवाह तंत्र से एसोसिएटेड है जो कोसी हम बिहार में देखते हैं। ठीक है। नेपाली में इसका अर्थ है तिब्बत से आने वाली नदी। इसका अर्थ है, अर्थ भी आपसे पूछ सकते हैं। अगर हम कॉन्फ्लुएंस की बात करें कि आगे जाके ये कहाँ मिलती है, तो नेपाल के लामो सांगू के पास यह सनकोशी में जाके मिलती है। इसको सुनकोशी या सनकोशी दोनों कहा जाता है। इस नदी में मिलकर उसका मुख्य जो ऊपरी हिस्सा है वो बनाती है, यानी कि एक नदी जब बहती है तो ये उसका ऊपरी हिस्सा बनाती है। आगे चलकर सुनकोशी, अरुण और तमु नदियों में मिलकर सप्तकोशी बनाती है। तो आप इसका एक चेन देख पा रहे होंगे। आगे मैंने आपके लिए इमेज भी डाली है चेन को और अच्छे से क्लियर करने के लिए। अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें कि भारत की किस नदी और किस प्रवाह तंत्र को ये इन्फ्लुएंस करती है या उससे प्रभावित होते हैं, तो सबसे पहले सप्तकोशी नदी बिहार भारत में प्रवेश करके कोशी नदी बनाती है, जो आगे चलकर बिहार के कटिहार जिले में गंगा नदी में विलीन हो जाती है। यानी कि इनकी फाइनल डेस्टिनेशन कहाँ पे जाके खत्म हो जाती है, वो गंगा प्रवाह तंत्र में जाके खत्म हो जाती है। दो तंत्र हमको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, हम दोनों को ही डिस्कस कर लेते हैं। पहला है हमारा कोशी तंत्र, जो प्रमुख तंत्र है, जिसमें पहले ये पोइकू से निकलती है, फिर भोटे कोशी बनती है, फिर सुनकोशी बनती है, फिर सप्तकोशी से निकलकर कोशी नदी में मिल जाती है, जो कि बिहार में है, और आगे जाके ये क्या हो जाता है, गंगा में विलीन हो जाती है। अगर हम दूसरे प्रवाह तंत्र की बात करें तो ये तिब्बत से निकलती है, केरुंग से भोटे कोशी बनाती है, जो कि रसवा जिला में जाके फिर त्रिशूली नदी में जाके मिलती है, और वहां से नारायणी नदी के जो तंत्र है उसमें मिलकर ये गंडक में सम्मिलित हो जाती है, जो कि फिर से बिहार और यूपी का हिस्सा है। ठीक है। ये आपके लिए मैंने दोनों प्रभात तंत्रों को अलग अलग बनाया है, आप इनको आराम से देख सकते हैं, आपको चीजें अच्छे से समझ में आ जाएंगी।
प्रभावित क्षेत्र हमको कौन कौन से देखने को मिल रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था, रसोवा जो जिला है नेपाल का वो काफी प्रभावित हुआ है ज्यादा मात्रा में, जो कि तिब्बत की सीमा से जुड़ता है। पर्यटन के जो मार्ग हैं और कैलाश सरोवर की जो यात्रा है वो भी इससे इन्फ्लुएंस होने वाली है। भारत और नेपाल का आपको रिलेशन पता ही होगा, काफी फ्रेंडली है, और हमने मानवीय सहायता नेपाल को भेजी है इस चीज से उभरने के लिए, जल्दी से जल्दी रिकवर करने के लिए। ये आपदा का मुख्य कारण क्या रहा है? कहा जाता है कि जो ग्लेशियर है, कौन सा हिमनद ग्लेशियर है, उसका टूटना। देखिए, अंतर होता है फ्लैश फ्लड्स और फ्लड्स में, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। बट जब एक ग्लेशियर होता है, जब वो वहां से टूटता है अचानक से किसी रीजन की वजह से, तो जो नदी का प्रवाह होता है वो अचानक से बहुत बढ़ जाता है। तो वार्निंग्स, सिचुएशन या उस चीज को कंट्रोल करने की जो सर्कमस्टांसेस होते हैं, जो स्थिति होती है, वो उतनी अनुकूल नहीं रह पाती है, इसलिए अचानक से हमको ये फ्लड्स देखने को मिलते हैं। वैज्ञानिकों की शुरुआती अनुमान के अनुसार हिमालय हिमनदी का निचला हिस्सा ढहकर घाटी में आ गिरा, जिसके कारण यह विनाशकारी हिमस्खलन हुआ है। मान लीजिए एक ग्लेशियर का बड़ा सा हिस्सा अचानक से नदी में गिर जाता है, तो वो उसके पानी का हिस्सा ले लेगा और वो पानी क्या होगा, आगे बहकर अर्थक्वेक के रूप में या बहुत ज्यादा भीषण बाढ़ के रूप में वो आगे हमको देखने को मिलता है। पहले कहा जा रहा था कि भूकंप भी हमको देखने को मिला था, कितने, उसका 4.4 का हमको भूकंप देखने को मिला था, लेकिन बाद में हमको ये पता चला है कि वो भूकंप अलग से भूकंप नहीं था, बल्कि बाढ़ ही इतने जोर की आई थी, इतनी ज्यादा ताकत से वो बाढ़ थी कि उसने जमीन का जो हिस्सा है उसको 4.4 जो हमारा स्केल है उसके हिसाब से हिला दिया। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पानी के बहने से जो इन्फ्लुएंस था, जो डिजास्टर, जो डिस्ट्रक्शन पैदा हुआ है, वो कितनी ज्यादा मात्रा में था। जैसे कि मैंने आपको बाढ़ की वजह बताई थी, बर्फ और चट्टानों के इस बड़े पैमाने पर हुए हिमस्खलन ने घाटी में पानी और सामग्री को तेजी से विस्थापित कर दिया, जिससे भोटेकोशी नदी का जलस्तर अचानक से बढ़ गया। क्योंकि जैसे ही बर्फ का हिस्सा गिरता है, अचानक से जलस्तर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से अचानक से हमको फ्लश फ्लड देखने को मिलते हैं और विभीषिका और अधिक तीव्र हो गई। यानी कि मान लीजिए अगर ऊपर से कोई नदी आ रही है और यहाँ पे अचानक से आपको ग्लेशियर गिरने को मिल जाता है, ऑलरेडी ढलान है, ठीक है, एक नॉर्मल नदी चल रही होती है, उसमें अगर कुछ आपको ग्लेशियर्स पिघलने को मिलते हैं तो फ्लड्स धीरे धीरे आते हैं। लेकिन अगर स्लोप भी है और आपको ग्लेशियर्स पिघलता हुआ या कुछ और ज्यादा अमाउंट में कुछ पिघलता हुआ गिरता है, या फिर भूस्खलन हो जाता है, कुछ चीजें ऊपर से गिर जाती हैं, तो स्लोप भी है जो कि इस फ्लैश फ्लड्स को और ज्यादा स्पीड और धार दे देता है। फ्लैश फ्लड्स क्या होते हैं? देखिए, फ्लड्स होते हैं जब पानी का प्रवाह धीरे धीरे ऊपर बढ़ता है। आपको उनकी जानकारी एडवांस में मिल सकती है, आप तैयारी कर सकते हैं, इंसानों को डिस्प्लेस कर सकते हैं, लेकिन फ्लैश फ्लड्स के साथ ऐसा नहीं होता है। फ्लैश फ्लड्स हमेशा हमको अचानक देखने को मिलते हैं। आपने जो वीडियोस देखी होंगी, आपने देखा होगा कि कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, पानी नॉर्मल ही चल रहा है और अचानक से आपको जो पानी का लेवल है वो लगभग 50 फीट तक दिखाई दे रहा है। जिन्होंने, जो आपने वो वीडियो देखी होगी जहाँ पे हमको इमिग्रेशन पॉइंट है चाइना और नेपाल का, जहाँ पे आपको अचानक से मैसिव डिस्ट्रक्शन देखने को मिला होगा, तो वो हमको फ्लैश फ्लड्स में देखने को मिलता है, जिसमें इंसान तैयार नहीं रहता है और ऐसी आपदा से उभर नहीं पाता है। घर, पानी, जमीन और सब कुछ, इंसानों की लाइफ भी इस चीज में चली जाती है। ठीक है, अब इनकी बात कर लेते हैं, शायद आपको इनसे सवाल देखने को मिल सकते हैं एग्जाम में। हिमनदी झील विस्फोट बाढ़ यानी कि GLOF तब उत्पन्न होती है जब किसी हिमनदी झील में या उसके आसपास जमा विशाल जल राशि अचानक से बाहर निकलने से निचले इलाकों में भारी तबाही मचा देती है। इसके अलावा जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है USGS। तो नेपाल हाल ही में आई अचानक बाढ़ से घटना से संदर्भ में USGS ने स्पष्ट किया है कि इस आपदा का कारण कोई भूकंप नहीं है, बल्कि हिमनद का ढहना और उससे उत्पन्न होने वाला तीव्र मलबे का भाव है। यानी कि मलबा अचानक से गिरा है, उसी से भूकंप पैदा हुआ है, भूकंप जैसी चीज पैदा हुई है, वो भूकंप नहीं था, और जिसकी प्रवाह के कारण अचानक से हमको जलस्तर बढ़ता हुआ दिखाई देता है, जिसकी वजह से हमने फ्लैश फ्लड्स देखे। अब आपके लिए ये क्वेश्चन है, मैं चाहती हूँ इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दें। नेपाल की भौगोलिक स्थिति क्या है? तटीय देश है, द्वीपीय देश है, भू आब्द देश है या मरुस्थलीय देश है? आप इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इसी तरह आप दृष्टि RS के साथ जुड़े रह सकते हैं करंट अपडेट से रिलेटेड और जानकारी से रिलेटेड अपनी अच्छी और संपूर्ण तैयारी के लिए। धन्यवाद। अब एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।